हेलो दोस्तों, आप सब लोगों को मेरा नमस्कार। और स्टडी एकेडमी पर मेरे जो भी सारे व्यूअर्स और जितने भी सारे सब्सक्राइबर हैं, मैं आप लोगों का हार्दिक दिल से स्वागत करता हूं। तो ये वाली वीडियो मैं आप लोगों के लिए बनाने जा रहा हूं। एसएससी सीएचएसएल 2018 का जो टाइपिंग टेस्ट का रिज़ल्ट है वो कब तक आ जाएगा। तो वीडियो को आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें, जिससे लोगों को ऑथेंटिक न्यूज एसएससी सीएचएसएल 2018 के टाइपिंग टेस्ट के रिगार्डिंग मिल सके। तो आप लोगों को पता है कि एसएससी सीएचएसएल 2018 जो 5828 वैकेंसी के लिए ये भर्ती निकाली गई थी सन 2018 में। और इसका टायर 1 जिसकी कट ऑफ आप लोगों को पता है थी कि कम ही गई थी। एसएससी सीएचएसएल 2018 की जो यूआर की कट ऑफ थी 132 पॉइंट और ओबीसी 132 के अराउंड और ईडब्ल्यूएस 127 और एससी एससी और एसटी। फिर उसके बाद कुछ टाइम के बाद इन लोगों ने करा एसएससी सीएचएसएल का सेकंड टायर, जो कि होता है डिस्क्रिप्टिव। जो लोग एसएससी की तैयारी कर रहे हैं और जिन्हें नहीं पता हो तो उनके लिए बता दें कि पहला टायर होने के बाद एसएससी सीएचएसएल हो या फिर सीजीएल उसमें होता है सेकंड टायर। तो सेकंड टायर होता है डिस्क्रिप्टिव, जो कि 100 मार्क्स का होता है, जिसमें 50 मार्क्स का तो आता है ऐसे और 50 का आता है लेटर। और तो उसमें से ज़्यादा जितने मार्क्स आप लोग अचीव करते हो वही आपके सिलेक्शन की गारंटी 100% तक सुनिश्चित करता है। तो उसके बाद एसएससी सीएचएसएल का सेकंड टायर हुआ। तो सेकंड टायर होने के बाद आप लोगों ने देखा कि जिस हिसाब से एसएससी ने जो कट ऑफ निकाली थी वो भी बिल्कुल फालतू टाइम वेस्ट या फिर ज़्यादा लोगों का समय बर्बाद करने के हिसाब से ही निकाली थी। क्योंकि जिसमें आप लोग देखोगे कि यूआर की तो इन्होंने 190 दी थी और बाकी जो ओबीसी और ईडब्ल्यूएस उनकी 160 और 162 के अराउंड फिगर में दिए इन्होंने। अब उससे ये लोग क्या साबित करना चाहते हैं कि 162 वाला बच्चा भी अब वहाँ पे कीबोर्ड पर टाइपिंग देने जाए, जिससे उसका भी टाइपिंग देने से उसका भी टाइम बर्बाद हो, पैसे की अलग बर्बादी हो, और ऊपर से रिजल्ट का तो इन्होंने बेड़ा गर्क बिल्कुल तरीके से किया हुआ है। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि इन्होंने इस बार जो भी कोविड पेंडेमिक के कारण जो टाइपिंग का जो प्रोसेस था, जो हर बार एसएससी दिल्ली में कराती थी, तो इस बार इन लोगों ने जो भी टाइपिंग कराई है वो इन्होंने ऑनलाइन टाइपिंग कराई है सॉफ्टवेयर पे। तो उसमें से करीबन ये मान के चलो कि 2000 से और 3000 के बीच में ऐसे बच्चे हैं जिन लोगों की कीबोर्ड को लेकर काफ़ी शिकायत हुई है। और बहुत बच्चों ने 5-6 बच्चे ऐसे भी हैं जिन्होंने इसके रिगार्डिंग केस फाइल भी किया है। तो जिसके कारण मतलब इसमें इस वाले रिजल्ट में बहुत सारी चीज़ें आप लोगों के साथ वेरी कर रही हैं। तो इसमें अब आप लोगों को पता है कि अब आ चुका है सन 2021 और जो आज 30 मई हो गई है तारीख। मतलब ये मान के चलो मई बिल्कुल फिनिश मामले पे बिल्कुल हो चुका है। फिर चालू होगा तुम्हारा जून का महीना, जिसमें आप लोगों को पता है कि जितने भी सारे जो भी स्टेट है भारत के उन सब में लॉकडाउन 8 या 10 या 15 तक जाके समाप्ति की ओर अग्रसर होगा। क्योंकि कोविड पेंडेमिक की जो दूसरी महामारी आई है वो बहुत तीव्र गति से आई है, तो अब जा भी तीव्र गति से ही रही है। तो ये मान के चलो आप लोगों का जो भी अब बाकी के जो सीएचएसएल के जो 2020 वाले बच्चे हैं उनका जो भी एग्ज़ाम रह चुका था, तो वो ये मान के चलो उनका 101% सितंबर के महीने में आपका एग्ज़ाम करा दिया जाएगा। जैसे ही ये पेपर ख़त्म होगा उसके 15 दिन बाद सीजीएल के बच्चे भी रेडी रहे। फिर उसके बाद सीजीएल का 2020 का एग्ज़ाम भी हो जाएगा। और कट ऑफ का तो आप पूछना ही मत। इस बार जो कट ऑफ आएगी वो तो अनएक्सपेक्टेड आएगी और बहुत ही हैवी कट ऑफ आएगी। क्योंकि सीएचएसएल 2018 का बच्चे अभी तक फ्री नहीं हुए, बस सीजीएल 2018 के ऊपर से सीपीओ। सीजीएल 2019 के सारे की सारे सेम रिपीटेड है जो 2020 में भी बैठेंगे। 2018 के बच्चों ने सीजीएल 2019 के बच्चों को बाहर का रास्ता दिखाया, तो जिसके कारण कट ऑफ सीजीएल 2019 की बहुत ही हाई गई थी। और कुछ यूट्यूब वाले भी थे
चैनल जिन्होंने कुछ बच्चों को जो एक शिफ्ट गए थे तो उनके कुछ ज़्यादा ही पीछे पड़ गए थे, तो जिसके कारण सब कुछ चीज़ें बहुत कुछ चीज़ें एसएससी ऐसा नहीं है कि सोशल मीडिया को नहीं देखता है, सारी चीज़ें वहाँ पे देखी जाती हैं कि क्या चीज़ के मामले में क्या चीज़ चल रही है। तो जब भी आप लोगों को पता है, आप लोगों ने ट्विटर पे कैंपेन कराया था, तो आरआरबी एनटीपीसी का जो भी सीबीटी 1 था वो एग्ज़ाम आप लोगों को करवाया गया कंडक्ट। वो एक एग्ज़ाम नहीं, वो एक साल भर का कोई महीने का जो भी खर्चा चलता है उस हिसाब से वो पेपर चल रहा है। वो नवंबर में चला था और कोविड के कारण उस पेपर को भी बीच में स्टॉप कर दिया गया। अब उसकी कब आंसर की आएगी और सब कुछ कब आएगा, कोई कुछ नहीं कह सकता। सारी कानून व्यवस्था और सारी जो रिजल्ट की जो भी व्यवस्था है इस समय सारी तार तार हो चुकी है। और कितना भी ट्विटर पे ट्रेंड करा लो, ये मीडिया वाले तो बिल्कुल भी कोई भी चीज़ को नहीं दिखाते हैं। और ये जितने भी सारे जो भी नेता लोग होते हैं, इनको अपना खुद का रिजल्ट तो वोट डालने के 1 महीने के अंदर ही चाहिए। इनको भी ऐसे ही 3-4 साल लटकाया जाए तो इन लोगों को पता लगे। अब आप लोगों ने देखा था पश्चिम बंगाल में किसी प्रकार से 15 या 20 मिनट के ऊपर सहन नहीं कर सकते मोदी जी। तो आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि एसएससी सीएचएसएल 2018 का जो भी रिज़ल्ट था, आप लोगों का 30 जून तक आने की संभावना बिल्कुल 0% है। और 0% इसलिए क्योंकि अभी आप लोगों का टाइपिंग का रिज़ल्ट नहीं आया है, और कब आप लोगों का डीबी होगा, और ये सब कुछ राम भरोसे गाड़ी चल रही है। और एसएससी में हम फ़ोन कर रहे हैं लगातार, 3 दिन पहले अभी भी बात हुई है, तो उन्होंने इतना ही कहा है कि आप लोग चेयरमैन साहब को अपना डीओपीटी में लिख के भेजो। तो अब हम सब लोग एक मास कैंपेन करेंगे वापस से ट्विटर पे, और इसके अलावा जितने भी सारे होंगे वो लिखित में 100 बच्चों के तो मैंने लिखवा के डीओपीटी में जल्दी ही हम डेट इस चैनल पर अनाउंस करेंगे। हम उस डेट को उनके पास डीओपीटी को भेज देंगे और आप लोगों को वो कॉपी भी दिखाएंगे कि हमने डीओपीटी में ऐसे करके 100 बच्चों का सारा डेटा अरेंज करके सारी कंप्लेंट करके हम उन्होंने वो स्पीड पोस्ट से करवा दी गई है उस सेंटर पे। तो आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा कि ये स्टडी एकेडमी ये चैनल है, ये आप लोगों का लॉकडाउन को देखते हुए ही ओपन किया गया था, क्योंकि अभी सारी कोचिंग भी बंद है, तो हमें कोचिंग में पढ़ाने का इतना अवसर ज़्यादा मिल नहीं रहा था। तो जितना भी सारा ऑथेंटिक न्यूज़ हो हम आप लोगों के पास पहुंचा सकें। तो और जैसे ही जो भी अपडेट आएगी सारी हम आप लोगों को इस चैनल पर ज़रूर प्रोवाइड करेंगे। और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक इस वीडियो को आप लोग पहुंचाएं, क्योंकि जो न्यू बच्चे हैं उनको भी एसएससी में आने से पहले 10 बार सोचें कि उनको करना है क्या है और क्या नहीं, और क्या इसमें लेट तिथि चलती है। जय हिंद, जय भारत।